यनफ़उन्नास, इंसानों में सबसे बेहतरीन वो है जो इंसानियत की खिदमत करता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की तौफ़ीक़ से जो राशन पैक का सिलसिला शुरू हुआ, हम उन इलाकों में गए यहाँ पहुँचना मुश्किल था और ये तबाह हाल लोग आप देख रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इनको राशन पैक तक़सीम किए गए। तो इंशाअल्लाह ये सिलसिला जारी और सारी रहेगा। अब हम ये यतीम बच्चों का क्वाफ़ जमा कर रहे हैं, तो इंशाअल्लाह उनके वज़ाइफ़ के हवाले से कोशिश करेंगे। तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा इंसानी खिदमत करता है, अपने भाई की खिदमत करता है, अल्लाह ताला उसकी हाजत को पूरी करते हैं।